सर आपको बहुत ऐसे वेट कर रहे थे। हाँ इस तरफ पे इस तरफ छोड़ दे अभी देखो अभी कंधा उठाओ इधर हाथ पीछे हाथ पीछे करके देखो कम ठीक हो गया। ये ठीक भी थोड़ा कम हो ठीक गया। बात है। कम हो ये उसका पॉइंट है ना, क्लच दबाते हैं तो ब्रेक फ्री हो जाता है। चलो फिर से 100-200 आदमी को ठीक कर चुके हैं। यही मैं कह रहा हूँ अब फिर से खींचो फिर से उठाओ आप 90% कम हो गया। दबाने से है बस, बाकी वैसे दवाई बताओ हाँ धरा नहीं पाओ पेट हो रहा था गैस सोने होने से नहीं। मैंने एक बार शुरू होगा मैंने रोना करके चली गई डॉक्टर का कॉल का डॉक्टर दवाई बोली रात में बोली मेरी चाची में तो रात में रात में पवन और फिर पेट करो पेट पेट साफ न होने के कारण धरण का सबको कौन करता ठीक है हाँ नहीं क्या बहुत बढ़िया। ओम शांति। बैठो अच्छा क्या अभी क्या दिक्कत आ रही है सबका अलग अलग तो हो गया गर्दन वर्दन भी तो नहीं है अभी ये कंधों में और ये कुल्ले में भी है, कभी कुल्ले हो जाता है कभी कंधे हो जाता है। कंधे का देखो पहले दोनों ये वाला हाथ उठाओ पीछे उठाओ अब ये वाला हाथ उठाओ अब दोनों हाथ उठाओ आगे लेके आओ पिंडलियों में दर्द है पैर फोल्ड करो एक पैर मोटा मोड़ दे पहले। सूट पहन काफी तो ज़्यादा इजी होता है। ये दर्द है हाथ नीचे करो फिर पार वो आ गया ये दूसरा भाई हो गया आराम हो गया नहीं दर्द में ये पहला जल्दी आ जाए पार्क में डॉक्टर आ गया है
इसमें भी आराम हो गया। गुड़िया कहाँ मिलेगी? आराम हुआ? अब तो नहीं चलती हूँ ना, जब अब अपना चल के भी संगठन देखना छोड़ पड़ता देना है, सही है। नहीं आदमी सोचता है मैं इसकी दौड़ रहा है। वो तो थोड़ी सी अपना जो हम उठा पहले कि हम मैं उठी तो पीछे भी बनेगा। हाँ क्या तरीके में योग लगा उनकी सेट का मतलब साइकिल का कभी करते हैं। रमजान होकर भी आगे कब से साइकिल का पे इधर हो। किस साइड था साइकिल का पे? राइट नहीं था ना? कोई सीजरियन हुआ है क्या अब तक? नहीं कोई सीजरियन तो नहीं हुआ ना? एक तो रही थी कल, कौन कहती कि हो जाएगा आज की क्लास अभी साइकिल का भी कर लिया। जाएगा, हो सके तो चला जब तो पतला अपना बातों को खाए। हमारे यहाँ से तो लगी है। हाँ मैं वही था। कचड़ा हो गया तो वो खाता है। हाँ मैं कह चल तू तो चल अपना मेरा नंबर ले। इधर आ रहे। कभी दोनों हाथ में जाम हो जाता है, दोनों हाथ जाम हो जाते हैं, सर्वाइकल भी घुटनों में गैप भी है, ब्रीथ का कमी है, पेट में गैस बनता है, पेट में जाली भी लगी है। हाँ तो भी चला पड़ा ना, फिर होनी चाहिए कोई काम। मैं तो खूब करने करेगी काम है। तो वहाँ पर खाया नहीं जब ये जो जहाँ से बड़ी करती है ना आपने, वहाँ मैं होता हूँ। हाँ वहाँ भी होता हूँ। आ जाऊँगा बुलाओ। डॉक्टर साहब इनको लिटा के छोड़ दिए। आपने बोला लेट जाओ। सही है, आराम को लेट तक ही बोला ही। आराम कर रहे हैं बोला था मैंने। हाँ जी मेरा पहला घर में मैं वहीं पर आऊँ। में आराम है। अभी ये रहेगा और ये ऐसे घूम। हाँ जी फिर वहीं पर आऊँगा। नहीं रुको, यहीं पर रुकना। वहाँ तो मुझे मैं वहाँ लेडीज़ को नहीं देख पाता। वहाँ लेडीज़ को ना बैठो, वो खा रहा हो बैठो, वो बैठो हमारे पर भी जय है। हाँ अभी अपना पूरा परमानेंट लगाए थे, कभी ना बढ़िया लगा बाल पानी से है इधर ऑफिस के पास। चुन्नी दे दो कोई। हिंदी से नहीं होगा, चाहिए।
बैठो। बैठ के दोनों हाथ ऊपर करो और कितना पेन है ये बताओ। शोल्डर में जो बताया था। तो नंबर खोल मारा काफ़ी फर्क पड़ गया है, नॉर्मल सही है। चलो आ जाओ। ये हटना पड़ेगा आपको इधर। डॉक्टर साहब फिर मैं क्या करूँ शाम को? आप भी रुक जाओ ना, शाम को क्यों रुको, इधर आओ। तो पहले एक बार साइड करा ले। इधर आ जाओ आप, इधर इधर बैठो। यहाँ बैठ करेंगे ना उधर उधर बैठ जाओ कहीं। एक मिनट के लिए बैठ जाओ। आप किस साइड दर्द बता रहे थे? राइट साइड में ना ऐसे लेटो। इसमें भी हो जाता है। उधर को लेटो, ज़्यादा इधर रहता है। इस साइड उस साइड सर्कल। बेटा इस पैर को नीचे वाले को सीधा रखो और इसको फोल्ड कर दो। जल्दी इधर आना, एक इधर इधर थोड़ा सा आगे। ये पैर ऐसे पकड़ लेना है। फोन नीचे रख लो, फोन पैर लग जाएगा उसमें, फोन नीचे रख लो। इसको हटा लो, पर्ची भी फुल छोड़ देना अपने आप, हैं? और डरना नहीं, घबराना। छोड़ दे ऐसे अब चल के आओ, देखो कितना दर्द रह गया सैटिक का। अब बैठ। इसमें बैठने पे उठ नहीं पाते। कभी कभी जैसे लेट उठती हूँ ना तब अचानक से हो जाता है, अपने आप से ठीक हो जाता है। अभी उल्टे लेटो। अभी आराम हुआ है ना? उल्टे लेटो। वकील साहब इधर आना, आप उधर जाओ उस साइड। हाथ पकड़ दें इस तरफ है पंजी। राइट साइड में तो लेफ्ट से इलाज होगा। हाँ, ये पकड़ना है इस पैर को, यहाँ से ऐसे पकड़ो, दबाना है, पकड़ के खिंचवाना है। आप यहाँ से पकड़ लो, ये कंधे से बैठ जाओ। कंधे से तो ऐसे रखो, ऐसे ये पकड़ो ना। पकड़ बना के रखो। उधर खींचना है, ऐसे करो। दबा के 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ठीक। बैठो। अब मैं एक्सरसाइज दे देता हूँ यहीं कहीं। कैट पोज करो साथ के साथ। करो। हाँ नीचे, कमर यहाँ से तो निकाली नहीं आपने बाहर, ऊपर निकालो। जब सिर नीचे जाएगा तो कमर ऊपर आएगा। देखो कमर ऐसे ऊपर निकालो। सिर ऊपर तो कमर नीचे। अब दूसरी एक्सरसाइज है। देखो बिल्कुल ऐसे नहीं करना, यहीं से पीछे जाना। आपको इतना ही करना, आधा। दे रहा हूँ जो कि सिर्फ हिप्स की नसों को भी काम करेंगे। ठीक है, अब ऐसे बैठो। कैट पोज था वो, कमर ऊपर अब ऐसे बैठ जाओ। घुटने बैठ जा। ये भी हिप्स के लिए है, यहाँ सैटिका की जो नसें ब्लॉक हो जाती है ना, ऐसे बैठो। वो पार्क में लगा होता है ना एक, ओपन जिम में। ऐसे वाला होता है जो। नहीं नहीं नहीं, एक होता है जैसे पैर लगा के और ऐसे नहीं खींचते हैं। हाँ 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 ऐसे करके। हाँ, हाँ। ये वही एक्सरसाइज है, इससे कर लोगे ना तो भी आराम हो जाएगा।
अब क्या रिलीफ लगा? अभी आपको जैसे पहले घुटने मोड़ के बैठती थी, वीडियो में ये भी एक्सरसाइज होते हैं ना कि बैठने तो वो भी नहीं कर पाते। अब वज्रासन में बैठोगे ना तो सारी नसें खिंचेंगी और सेटिंग का ऑटोमेटिकली अपने आप ठीक होने लग जाएगा। वैसे अब पेन नहीं होगा, सेटिंग हो गई है, एडजस्टमेंट की है, हमारी बॉडी की अलाइनमेंट बिगड़ जाती है ना तो ये प्रॉब्लम आ जाती है। सारा सिस्टम खराब हो जाए फिर बात होगा। अभी अलाइनमेंट ठीक हो गई तो भी आराम में रहे। ठीक है, एक्सरसाइज कंटिन्यू करनी पड़ेगी। हाँ 3 एक्सरसाइज और खाने पीने पर परहेज रखना पड़ेगा। यूट्यूब पे डाले थे आपने, उसमें देख लूँगी। हाँ हाँ, एक तो वो योगा टिप्स के नाम से है, बेस्ट योगा टिप्स के नाम से आएगी एक्सरसाइज है, उसमें देख लीजिए। योगा चलो हो गया। आओ जी, कौन सा इनको देख ले डॉक्टर मुँह चाहे इसको पहले इसको देख